प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कुटरू ब्लॉक मुख्यालय से 60 किलोमीटर दूर और मुख्य मार्ग से लगभग 25 किलोमीटर घने जंगल के अंदर सफ़र करने के बाद आता है। 28,000 की आबादी, कम से कम 30 किलोमीटर रेंज के फैला ये कुटरू, जहाँ 95% से ऊपर लोग गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करते हैं। यहाँ के लोगों का आर्थिक स्थिति स्वास्थ्य व्यवस्था को प्रभावित करता है। सरकारी स्वास्थ्य विभाग के प्रति लोगों का भरोसा ही आखिरी उम्मीद होता है। घनघोर नक्सली प्रभावित क्षेत्र होने के कारण जहां लोग जिंदगी मौत के बीच सिर्फ अस्पताल की दूरी ही तय कर पाते हैं। आज यहाँ की अस्पताल की स्थिति काफ़ी बदल चुका है। आदमी अस्पताल परिसर घुसते ही पहले ज़माने की सरकारी अस्पताल का ख्याल दिमाग से ओझल हो जाता है। ये वही कुटरू है जो नक्सल विरोधी आंदोलन सलवा जुडूम के लिए जाना जाता है। आइए एक नज़र इस अस्पताल के ऊपर डालते हैं।